अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे यूट्यूब के साथियों, जो भी जहाँ जहाँ मेरा ये चैनल देखा जा रहा है, जहाँ जहाँ मेरी वीडियो देखी जा रही है, मैं आपको एक छोटी सी टिप बताना चाहता हूँ जो कि सर्दियों के हवाले से है। और सर्दियों में अक्सर जो ना खांसी हो जाती है छोटे बच्चों को, ज़्यादातर छोटे बच्चों को ज़्यादा होती है। तो उसके लिए एक छोटा सा नुस्खा है, और नुस्खा ये है कि भाई 2 साल का अगर बच्चा है या 1 साल का जो बच्चा है या बच्ची है, तो आप 1 चम्मच शहद लें, खालिश शहद जिसमें कोई मिलावट ना हो। खालिश शहद का 1 चम्मच लें और उसके अंदर लेमन के 1 कतरा बहुत है, बल्कि 1 या 2 कतरे बहुत होते हैं बच्चे के लिए, इससे ज़्यादा नहीं। वो डाल के उसके पेस्ट बना के रात को जब बच्चा सोए तो उसको आप पिला दें, ठीक है, चम्मच से, उसी चम्मच से जिससे आप पेस्ट बनाएंगे। इंशाल्लाह वो सुबह तक बच्चा बिल्कुल सेट होगा, कोई भी उसको परेशानी, कोई तकलीफ़ नहीं होगी। मेरा मशवरा ये है कि आप एंटीबायोटिक बच्चों को ना दें। एंटीबायोटिक का बहुत नुकसान है, बच्चों की सेहत के ऊपर भी नुकसान होता है। तो आप ये नुस्खा आज़मा के देखें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। क्योंकि ये नुस्खा मैंने अपने बच्चे के ऊपर आज़मा के देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह वो 1 रात के अंदर सुबह तक माशाल्लाह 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 वो सेट हो गया। आप करके देखें और फ़ायदा हो तो यही चीज़, यही नुस्खा बाकी लोगों को बताएं। और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मुझे फॉलो करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर।